तो गाइस आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आपके पास आईफोन है और आपका आईफोन ऑटोमेटिक बंद हो गया है, अपने आप ही बंद हो गया और अब ऑन ही नहीं हो रहा है, ऐसी सिचुएशन में आप क्या करेंगे आपको मैं बताने वाला हूं। आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको वॉल्यूम बटन मिल जाते हैं, ज़्यादा वॉल्यूम करने का, कम करने का, पावर बटन। अब आपको करना क्या है, यहाँ से वॉल्यूम अप बटन जिससे वॉल्यूम ज़्यादा करते हैं उसको दबाना है, दबाया, फिर वॉल्यूम डाउन बटन को दबाया, फिर उसके बाद जो है पावर बटन को दबा के रखना है। इसको दबा के रखिए जब तक ये बंद नहीं हो जाता, मतलब बंद तो क्या पहले ही बंद होगा आपका मोबाइल, तो जब तक ये ऑन नहीं हो जाता। ठीक है, जैसे कि आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके से आपके सामने अपने आप ही लोगो देखने को मिल जाएगा, देख सकते हैं। इसको बोलते हैं हम फोर्स रीस्टार्ट या फिर हार्ड रीस्टार्ट। तो यहाँ से आप मोबाइल को हार्ड रिस्टार्ट कर सकते हैं, फोर्स रिस्टार्ट कर सकते हैं। एक बात का ध्यान रखें, ये बटन्स जो हैं साथ ही साथ आपको दबाने हैं। वॉल्यूम अप बटन को छोड़ें, दबा के छोड़ दें, फिर वॉल्यूम डाउन बटन को दबा के छोड़ें, फिर साथ ही साथ पावर बटन दबा दें इनको छोड़ने के बाद। तो बस दबा के रखें, आपका मोबाइल ऑन हो जाएगा। देन उसके बाद आप क्या करेंगे, उसके बाद देखिएगा, आपको बता देता हूँ। लॉक खोलने के बाद यहाँ पर आपको चेक करना है, अगर आपका मोबाइल ज़्यादा हीट कर रहा है, आपको यहाँ से कवर निकाल देना अपने मोबाइल का और चेक करना, अगर आपका ज़्यादा मोबाइल गर्म है उसको ठंडा होने दे थोड़ी देर के लिए, 15-20 मिनट 30 मिनट के लिए उसको छोड़ दे। जब वो ठंडा हो जाएगा तो ऑटोमेटिक वो ऑन हो जाएगा जब आप उसको चार्जिंग पे लगाएंगे। ठीक है, देन उसके बाद आप क्या करेंगे, अपने मोबाइल को यहाँ से सेटिंग में आएंगे जब वो ऑन हो जाएगा, और यहाँ पर आपको चेक करना है आपके मोबाइल की बैटरी हेल्थ, या फिर आपको पहले ही पता होगी आपके मोबाइल की बैटरी हेल्थ अगर 80 से कम है, 80 से कम है तो समझ जाइए वो बैटरी हेल्थ की वजह से ही प्रॉब्लम आ रही है, बैटरी का इशू हो सकता है, इसलिए वो ऑन नहीं हो रहा है। तो अपनी बैटरी चेंज करवाएं। देन उसके बाद आप क्या करेंगे, अगर आपका मोबाइल ऑन नहीं हो रहा है, फाइनली आप जो है अपने मोबाइल को चार्जिंग पर लगाएंगे और यहाँ पर उसको चार्जिंग लगाने के बाद आधा घंटा छोड़ देंगे। आपको कुछ नहीं करना, चार्जिंग लगाने के बाद छोड़ देना है। अपने आप ही सिर्फ आधे घंटे के अंदर आपका मोबाइल ऑन हो जाएगा, मतलब चालू हो जाएगा, और फिर आपकी प्रॉब्लम भी सॉल्व हो जाएगी। तो इस वीडियो में यही कुछ बताना था। होप आपको ये वीडियो अच्छी लगी। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।